Hi, welcome to another episode of Scroll Ideas with me, Shoaib Daniel. Scroll Ideas is Scroll's long-form interview podcast where every episode we'll take an idea that Indians are debating and discussing and unpack it with a brainy guest. For this episode, I have with me Anurag. Anurag is a multimedia artist. He does a lot of things. He's a writer, he's a satirist, he's a filmmaker, and he's writing a book on internet culture in India, and that's what we're here to discuss. Hi, Anurag. Thank you, Shoaib. Thank you for inviting me. Or Scroll Co. So I'm reading since many years, and I've been fan of Scroll, the articles which are published in Scroll. So Modi ji ki tarah kahun to main to hamesha se yahan aana chahta tha. Purana rishta hai aapka Scroll ke saath. Se to mera bahut purana rishta hai. Right. To अनुराग, जब मेरा पहला कंप्यूटर आया था, मुझे याद है कि मेरे पापा मेरे लिए इंटरनेट पैक लाते थे. 50 घंटे का आता था, एंड ही टू गेट द इंटरनेट पैक, एंड आई टू मैं डायल अप करता था, एंड क्या कू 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 नॉइज होता था, एंड आई टू डायल अप टू द इंटरनेट, एंड आई टू बी देयर फॉर हाफ एन आवर. उसके बाद मैं लॉग ऑफ कर जाता था कि भैया ज़्यादा इंटरनेट नहीं खर्चा हो जाए, एंड दैट इज़ हाउ आई टू डू. बट नाउ इट इज़ कम्प्लीटली चेंज. पीपल आर ऑनलाइन ऑल द टाइम. आई एम ऑनलाइन ऑल द टाइम. यस. What does it do to a person to be online all the time? I mean, yeah, like if you look at the history of it, to jahan tak mujhe yaad hai, there was dial-up connection which was connected to BSNL, and BSNL was at that time was considered as a very good internet service provider. और मुझे याद आता था कि जब भी कोई कॉल आता था तो सबसे पहले स्पीकर पे बजता था. लाइक स्पीकर यूज्ड टू डू दिस साउंड समथिंग लाइक दैट. आई कांट ऑब्वियसली, एंड एट दैट टाइम यू कुडंट यूज द फोन. सो दैट साउंड, दैट मींस द स्पीकर को पहले पता चलता था कि कुछ साउंड आने वाला है, देन फोन आने वाला है, देन द फोन यूज्ड टू कम. एंड दैट टाइम द, इफ आई रिमेंबर करेक्टली, द इंटरनेट वॉज लाइक अ विंडो टू द आउटसाइड वर्ल्ड, स्पेशली इन द स्मॉल टाउन्स वेयर वी वर यूजिंग इट. सो मेनली फॉर द गेम्स, for movies, and you know, for some people for pornographic content, which was the major thing. That's why people used to use it, and that's how the whole concept of the cyber cafes which opened up at that time. So many cyber cafe, and that became a culture to go to the cyber cafe and use it for 30 minutes or use it for 1 hour, like a half an hour slot. Or usme bhi aapka, they used to write number, or 30 minutes ho gaya aapka, ek ghanta ho gaya aapka. And those were also some kind of a lover's place also, because those were the closed spaces, and you know, lovers also used to access it. So that was kind of a OU of that generation. So cyber cafe, internet, right, in that sense played lot many not just the love in terms of going to the cyber cafe and you know, meeting a lover, but also finding love on internet. And that time at this, so if you remember, Yahoo chat was very big ASL, thing. ASL they used to say, which is basically age, sex, and location. All the Gen Z's. for Gen Z's. Yeah, so like, right, anybody who used to use it, like they would first start with ASL. Question mark. So ASL was age, sex, and location. So that's how it used to happen at that time. And then obviously Orkut came. Orkut was very popular in two countries. One was Brazil and one was India. What a combination. Brazil and India. Very interesting. The Brazil. And invented by a Turkish man or something like that. Yeah, yeah. So Orkut was super popular. And in Orkut, if you remember, there was a concept of scraps. Scraps is where, you know, what kind of a messenger, if you can say. And then there was a very interesting concept of tu meri peet khuja, main teri peet khuja, which was known as testimonials. So basically testimonial was like, for example, if I'm friend with Shoaib, then I would write a testimonial for him. Like, Shoaib is a very good person and his behavior is so good and everything. And there was a testimonial. And everybody, oh, tu mera testimonial likh, tu mera testimonial likh. So it was a big thing ki tumhe testimonial mil gaya, tumhare 15-16 testimonial aage. Which was, if you remember, 12th class mein there was a concept of scrapbooks. जैसे फेयरवेल होता था, उससे पहले एक स्क्रैप बुक हमारे हाथ में होती है और सब हमसे भरवाते हैं और हमारे लिए कुछ कहो,
कुछ अच्छी बातें हो उसके अंदर, फेवरेट फूड क्या है एंड ऑल, वहां लिखना पड़ता था फेवरेट और एंड में उसके बारे में लिखो, तो हम अपने बारे में, हमें बहुत अच्छा लगता था, हमारे एक तरह से ईगो बूस्ट अप करता था। तो ये ईगो बूस्ट अप का जो कॉन्सेप्ट है इंटरनेट का, आई थिंक इट इज़ अ वेरी सेंट्रल, लाइक इट फीड्स इनटू आवर नार्सिसिज्म, सो वो सारा उस पे बेस्ड था। लेकिन ये इतने बिट्स में थे, लाइक यू विल गेट टेस्टिमोनियल 2-3 महीने में एक बार, यू विल गेट स्क्रैप मतलब बहुत 2 दिन में एक बार, 1 दिन में एक बार, यस ऐसे होता था। तो उसमें डोपामिन जो रश था एक तरह से यूज़ करने का, दैट वाज सो लो एंड सो मतलब बहुत कम आपको मिलता था। देन ऑर्कुट एक तरह से डिक्लाइन होने लगा, फेसबुक आने लगा, और फिर जो इंटरनेट कनेक्शन इंडिया में आ गया पोस्ट जियो के अंदर, तो वहाँ पे तो आपके डोपामिन, जियो का बहुत बड़ा किरदार है, जियो का सबसे बड़ा ह्यूज रोल, उससे पहले बहुत इट वाज वेरी एक्सपेंसिव लाइक द एयरटेल एंड एवरीथिंग आइडिया, आई डोंट नो व्हाई इट वाज सो एक्सपेंसिव कि आप दिन में इतना यूज कर सकते हो, जियो ने तो पूरा फ्री कर दिया एक तरह से। तो उसके बाद में जो आपके चलो मैं उस पर तो हम बाद में बात करेंगे जियो से वो क्या हुआ, बट इन टर्म्स ऑफ लाइक योर फर्स्ट क्वेश्चन की साइकोलॉजिकली क्या चेंज हुआ, अभी नोटिफिकेशन इतने ज़्यादा है। पहले एक ईमेल आता था उसकी साउंड आती टोंग, सो ईमेल इज़ बेसिकली सेंस ऑफ होप, लाइक वी थिंक दैट ईमेल आया, कुछ हुआ है मेरे साथ, कुछ होने वाला है, वी ऑलवेज थिंक दैट द ईमेल विल यू नो टेक अस अवे ऑफ द मिजरी ऑफ द एग्जिस्टेंस व्हिच वी आर करंटली, दैट वन साउंड, बट कुछ होता नहीं ऑब्वियसली। कई बार फेक आ जाते हैं कि आपकी लॉटरी लग गई $5,000 की और यहाँ पे पैसे जमा करें, ये टाइप की, बट हाँ तो वो इतना ज़्यादा डॉक्यूमेंट रश जो एक तरह से है आज के टाइम में, इट इज सो मच, इट इज दैट होल रश इज सो मच एंड इट इज एंडलेस, सो इट इज अ प्लेजर मशीन व्हिच इज मेकिंग पीपल वेरी सैड। वाओ, दैट्स अ ग्रेट पॉइंट। इनफैक्ट आई वाज रीडिंग दिस इज हाईली इंजीनियर्ड कि कैसे आपको डोपामिन रश मिले। हाँ, मतलब देयर आर द स्मार्टेस्ट माइंड्स हार्वर्ड कोलंबिया वगैरह से जो यही है कि मतलब कि शोएब और अनुराग को डोपामिन रश कैसे दिया जाए इंडिया में बैठ के, राइट? एक्सप्लेन टू अस, so basically when Jio came it completely like democratized kind of the internet, everybody could now be on the internet, what was like the elite thing in some ways became a mass thing and not just social media, that whole WhatsApp aur ye sari cheezon se, tiktok bhi us time pe bahut hi popular tha jo ki band ho gaya us time pe, because hum government ne band kar diya, abhi US is also considering banning it, to India ka example de rahi hai, Indian government ne isko band kiya, but ha is tarah ke bahut sare us time pe app the, aur wo user jo kabhi internet ki taraf dekhte bhi nahi the ya fir internet का कुछ उनके पास लेना देना भी नहीं था, वो भी आ गए, और स्पेशली फेसबुक, आई थिंक फेसबुक को इस सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिला, फेसबुक और टिकटॉक बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे एक टाइम के ऊपर, जो मैं डेमोग्राफी की बात करूँ सबसे ज़्यादा, देन ऑब्वियसली टिकटॉक जैसे बंद हुआ देन रील्स फिर उसके बाद चालू हो गया, तो रील्स जो इनिशियली था तो रील्स को समझ नहीं आ रहा था, सो इट वॉज़ वेरी सैनिटाइज, और अगर आप अर्ली रील्स देखोगे, उसमें मैंने एक आर्टिकल लिखा था व्हाई इंस्टा रील आर मिरर टू मॉडर्न डे कास्टिज्म, जिस पे कई लोगों ने बहुत गालियाँ दी और कई लोगों को बहुत अच्छा लगा, अभी वो आर्टिकल को कई लोग एज अ रिव्यू मतलब एज अ पेपर जब भी लिखते हैं तो उसको रेफर करते हैं, अब करने लगे, उस टाइम पे तो लोग काफ़ी थे, बोला ऐसे कैसे है रील्स में, मैंने कहा इट्स अ वेरी सैनिटाइज्ड वर्जन, इफ़ यू लुक एट द इंस्टा रील एंड इफ़ यू लुक हु आर द इन्फ्लुएंसर ऑन इंस्टाग्राम एट दैट टाइम, अब वो चेंज कौन सी टाइम की है, 2020-19 नया नया था, एक ही तरह के रील्स और वही लो फाई और वही सारे मतलब एस्थेटिक लाइटिंग होता कुछ नहीं, इंटरनेट ने बोल रखा है, बट जो भी है वो जो एस्थेटिक लाइटिंग जिसको इंस्टाग्राम वाले बोलते हैं उस तरह के, या फिर एक इंग्लिश को एज देना, तो उस तरह का था। लेकिन धीरे धीरे इंस्टाग्राम के जो एल्गोरिदम बन है या फिर जो इंडिया वाली जो टीम होगी उनको भी अकल आ गई कि बोले कि वो बॉस ये तो बड़ा ही एक बोरिंग वो चीज़ है, धीरे धीरे इंस्टाग्राम पूरा चेंज हो गया, अभी दूसरे तरह के इन्फ्लुएंसर्स उसके अंदर एंट्री आ गई, कोई भी इसमें एंट्री हो सकती है, जो कि टिकटॉक का ओरिजिनली सिस्टम था कि उसके अंदर इन्फ्लुएंसर ऐसे नहीं कि यही इन्फ्लुएंसर है तो यही रहे, कोई भी एंट्री कर सकता है और वो बड़ा बन सकता है और कॉन्टेंट देखने वाले चेंज हो गए, तो एक रूरल कंटेंट बड़ा चलने लग गया, या फिर ये स्मॉल टाउन के जो क्रिएटर्स हैं वो चलने लग गए, हरियाणवी क्रिएटर्स इतने ज़्यादा चलने लग गए, एनसीआर के देसी क्रिएटर चलने लग गए, इंग्लिश सॉन्ग पहले ट्रेंड करते थे इंस्टाग्राम पे, सारे जो इंग्लिश गाने थे वही थे ज़्यादातर, अभी देखोगे तो मेरा बालम थानेदार रूट सबसे बड़ा ट्रेंडिंग सॉन्ग है, अल बेली तांगे वाला व्हाट नॉट, तो जो एक इंडिया के हिसाब से उसने भी अपने आप को चेंज कर लिया एंड नाउ इट्स बिकेम अ बिग थिंग। So, I forgot the original question.
क्या था? नहीं, हाउ इज जियो चेंज? लाइक यू आर सेइंग दिस इज नॉट फॉर, ये सारी चीजें सबके हाथ में आ गई, सबके हाथ में आ गई और बहुत इजीली आप उसको एक्सेस कर सकते हो. और इंडियन आई थिंक उनका जो सर्वाइवल मैकेनिज्म बड़ा इंटरेस्टिंग है. कोई भी टेक्नोलॉजी को उनको लगता है कि इससे हमारा कुछ होने वाला है फायदा, वो उसमें शायद उसका भी चला लेते एकदम पूरा. थोड़ा सा उसका भी हाथ आ सकता है कि डिमोनेटाइजेशन के बाद जो इंटरनेट की कंपल्शन हो गई, कि इट बिकेम अ कंपल्शन. इट्स नॉट जस्ट कि यू डूइंग इट फॉर एंटरटेनमेंट, बट आपको बिजनेस चलाना है. कोई अगर सब्जी वाला भी है उसको भी थोड़ा बहुत इंटरनेट समझना ही पड़ेगा अपना इंटरनेट चलाने के लिए. तो एक वो कंपल्शन भी बन गया. सो इट्स नॉट जस्ट कि मजे ही करना है, बट ये कंपल्शन का हिस्सा हो गया. इट बिकेम अ पार्ट ऑफ कल्चर. उसके बिना यू कांट सर्वाइव अभी तो जिस तरह की है. ऑल दो पता नहीं राजस्थान जैसी जगहों में बात बात पे इंटरनेट बंद कर देते हैं, वो बड़ा वियर्ड है. बट इन जनरल अब मुझे नहीं लगता इंटरनेट के बिना वी कैन थिंक ऑफ आवर वर्ल्ड. वी कैन थिंक ऑफ. सो वन थिंग दैट आई वांटेड टू जंप ऑफ व्हाट यू सेड, दिस आर्टिकल दैट यू रोट कास्ट एंड रील्स. सो ऑब्वियसली इवन बिफोर इंटरनेट केम, इंडियंस हैड अ सर्टेन थिंग अबाउट रिलीजन, कास्ट, लव, दिस दैट. सो हाउ इज द इंटरनेट चेंजिंग? फॉर एग्जाम्पल, लेट्स टेक कास्ट, लेट्स जंप ऑफ ऑन कास्ट एंड विल गो टू द अदर थिंग्स लेटर. How is this always on internet? How is internet culture changing how Indians view caste? Or is it not changing it? ऐसा कुछ मतलब ऐसा कोई change हुआ ही नहीं. There is no answer to that, to be honest. Because internet को जब हम देखते हैं तो हमें एक बड़े ही centralized तरीके से देखते हैं, जो कि एक हमारी बहुत बड़ी मिस्टेक है. जैसे हम इंटरनेट को देखते हैं, फॉर एग्जांपल टीवी को हम स्टडी करना चाहते हैं, तो टीवी को आप इजीली स्टडी कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे 12 मतलब जितने भी चैनल हैं, 100-200 चैनल हैं, उनको आप जोड़ के उनका एक पैटर्न बना के यू कैन से दिस इज टीवी और दिस इज हाउ इट ऑपरेट्स. सिनेमा को करना है, इतनी फिल्में रिलीज होती है, उनका डेटा आपने निकाल लिया. यू कैन से इंटरनेट इज नॉट अ सेंट्रलाइज्ड मीडियम कि हर चीज कहीं मुड़े. बाय डेफिनेशन डिसेंट्रलाइज्ड मीडियम. हां, तो डिसेंट्रलाइज्ड है. और वो ब्रह्मांड के अजीब गरीब ये तो मिल्की वे गैलेक्सी की तरह फैला हुआ है चारों तरफ. तो अगर मैं इसमें कोई एक अजम्पशन बोलूं या फिर एक कोई इसमें बोलूं कि ये है, तो उसका दूसरा भी इसमें सच निकल सकता है. तो कास्ट वाला जो है एंगल है, आई मीन इसको बहुत तरीके से यू कैन देख सकते हो. एक तरीके से जैसे एंटी कास्ट, मतलब एक पर्टिकुलर सर्किल के अंदर, प्रोग्रेसिव सर्किल या उसके अंदर एक कास्ट की कॉन्वर्जेशन शुरू हुई. वो एंटी कास्ट जितने भी लोग थे उनका इंटरनेट पे उन्होंने कास्ट की अवेयरनेस एक पर्टिकुलर सर्किल के अंदर बिठाई. तो वो एक एंगल है. दूसरा एंगल इसमें है कि कास्ट सुप्रीमिज्म के लिए बड़ा, आई मीन ऑन दिस थिंग आई वॉन्ट टू से, फॉर एग्जाम्पल अभी थोड़ा पुराने लोग याद रखेंगे कि वेबसाइट होता हुआ करता था, अभी भी है राउंड टेबल करके. यस, तो राउंड टेबल जो जिसने मुझे जो सिखाया है वो मैं कभी भी अगर इंटरनेट नहीं था मैं सीख ही नहीं सकता. वो क्या पता मैं कहाँ जाता सीखने के लिए उस चीज़ को. तो इतना दैट कलेक्शन ऑफ इन्फॉर्मेशन दैट वॉज देयर, दैट कुफी दा पुट फॉरवर्ड, दैट पुट टुगेदर वॉज इनक्रेडिबल. सो वो शुरुआत में उस सबसे पहला जो डेटाबेस था एक तरह से कास्ट के जो आर्टिकल्स को लेके, तो वो उन्होंने शुरू किया था राउंड टेबल इंडिया ने. ऑब्वियसली फिर कास्ट का एक कॉन्वर्जेशन हो गया, तो फिर मैं देख रहा हूँ हर वेबसाइट आप डाल रही है स्क्रोल भी कास्ट के कॉलम्स लिखेगा या फिर वायर भी लिखेगी, प्रिंट भी लिखेगी. तो वो अब हो गया, उस टाइम पे कुछ नहीं था. तो राउंड टेबल इंडिया मेड अर वे. तो इस तरह का अगर उस प्रोग्रेसिव और उस सर्किल में देखें तो काफ़ी कुछ हुआ है कास्ट को लेकर, एंटी कास्ट को लेकर काफ़ी सारा काम हुआ है. बट देर इज ऑल्सो लॉट ऑफ कास्ट मोबिलाइजेशन थ्रू रील्स. ये सो जैसे एलविश यादव, छत्तीस बिरादरी, दिस एंड दैट, हाउ डज दैट वर्क? हाँ, वो एलविश यादव और ये जितने भी हैं बहुत सारे जो NCR का एक तरह से इन्फ्लुएंसर्स हैं, तो ये इनके बहुत कास्ट स्पेसिफिक है. जैसे एलविश यादव का यादव ब्रांड, गुलामी ना होए किसी यार की, यादव ब्रांड की, और मतलब वो पूरा ही है कि सिस्टम के नीचे रहना पड़ेगा यादव. तो यादव को उसने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट करेंसी के रूप में ब्रांड बिल्डअप किया. तो उसका अगर ढंग से देखोगे तो ये बेसिकली क्षत्रिय हुड की लड़ाई है. तो ये जो इंटरमीडिएटरी जितनी भी कास्ट हैं, तो वो आप ब्राह्मण मतलब टेक्निकली इसके अंदर बन नहीं सकते, बट क्षत्रिय हुड इज़ ए ओपन स्पेस कास्ट कैन क्लेम. मीणास आर क्लेमिंग इट, गुजर्स आर क्लेमिंग इट, यादव्स आर क्लेमिंग इट, जिसके कारण उनकी राजपूतों के साथ थोड़ी अनबन हो रही है, और मिहिर भोज, और वो बड़ा एक अलग एपिसोड है. बट एनीवेज, तो इस तरह के कास्ट स्पेसिफिक जो चीज़ें हैं
तो यादव जिन्होंने अपने गाने बनाते हो कि यादव ब्रांड, और या गुजर के तुम देखोगे गुजर के तो इतने सारे सॉन्ग है कि गुजर नामी इनके सामने कोई ना बोले, गुजर के बराबरी ना होए, गुजर जिथे रख दे कदम वहाँ मैटर ख़त्म हो जावे। तो गुजर ने तो इतना गजब का डिजिटल डिजिटल माइथोलॉजी क्रिएट करी है ना अपने कास्ट को लेके, गानों से लेकर रील से लेकर उन्होंने मतलब इंटरनेट पे ट्रैफिक जाम लगा दिया, मतलब इतना इतना इंटरनेट जान कर दिया उन्होंने, क्योंकि वो बहुत desperately they are, that's their way of arriving that we have arrived in the social structure. तो ये aspirational ladder है, aspirational ladder है, and हाँ digital mythology create करने basically digital को use करके they are creating a new form of mythology, बोला कि अरे चाड़ साहब, गुजर साहब, you know, यादव साहब, हर चीज के बाहर साहब भी लगाना है। बहुत सारी दलित जातियाँ भी इसमें कर रही है, जाटव भी कर रहे हैं अपने उसमें, और भी कास्ट है, बट उनका उतना मतलब ये नहीं कह रहा कि मैं सिर्फ पर्टिकुलर, हर कास्ट एक कोशिश कर रही है इसके अंदर डिजिटल माध्यम से, गानों के माध्यम से और रील्स के माध्यम से कि हाउ दे कैन यू नो राइज अप इन द लैडर। तो ये भी इसके अंदर सारी चीज़ें हो रहा है। तो ये NCR का जितना भी मैटर है मैटर ही बोल रहा हूँ तो क्योंकि वो भी एक है कि मैटर होगा भाई, मैटर होगा वहां पे, ऐसे होता मैटर होगा भाई भयंकर। तो ये 36 बिरादरी इन्होंने बना रखी है कि 36 बिरादरी क्या होता है, ये 36 बिरादरी एग्जैक्टली exactly, तो मुझे भी नहीं पता, बट 36 कास्ट है। तो 36 कास्ट का इनका ये है कि हमारे अंदर भाईचारा होना चाहिए और सबको साथ होना चाहिए। तो एक भाईचारा इज द कीवर्ड, क्योंकि ये लड़ते रहते हैं जाति के नाम पे, तो उन्होंने कहा कि हमारा भाईचारा भाईचारा, तो रिमाइंड कराते हैं कि 36 बिरादरी भाईचारा था, क्योंकि ये बाय डेफिनेशन लड़ने के लिए भाई एक दूसरे, तो याद दिलाते हैं 36 बिरादरी भाईचारा। इनफैक्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जाटों का जब रिजर्वेशन में, जब वो हरियाणा में जो वायलेंस हुआ था जाट रिजर्वेशन के चक्कर में, तो उन्होंने उनको बिरादरी 35 बिरादरी अलग हो गई। अच्छा, तो इट वॉज 35 बिरादरी वर्सेस जाट, उन्होंने उस टाइम पे वो हो गया था। तो अभी भी उस में लड़ाई चलती है कि जाटों का, क्योंकि उन्होंने आरक्षण के चक्कर में बड़ी तोड़फोड़ और वो सारी चीज़ें हुई, देन दे सेड वो 35+1 बिरादरी है। तो ये सारी लड़ाई है उसके अंदर चल रही है। और बड़ा इंटरेस्टिंग है कि ये जो इन्फ्लुएंसर है, इनके आपने कभी नाम भी नहीं सुनेंगे, इसके अंदर बहुत सारे हैं, बंटी नागर और ये राजा गुजर और ये बहुत सारे इन्फ्लुएंसर छोटे छोटे जो कि बड़े पॉपुलर हैं। तो नाम नहीं सुना है, बट एक्चुअली मोस्ट ऑफ आवर व्यूअर्स वुड हैव हर्ड एल्विश यादव। यस, ही इज द बिगेस्ट, बिकम द बिगेस्ट अमंग देम, बट इट्स अ कम्युनिटी। कम्युनिटी एल्विश यादव मेरे ख्याल से, ही हैड आल्सो अटैक शाहरुख खान, ही इज बीन फेलिसिटेटेड बाय खट्टर, अभी बेचारा अरेस्ट भी हो गए हैं बेचारे, वी विल कम टू हिम लेटर। बट हाउ मच, सो जस्ट टू अंडरस्टैंड हाउ मच पावर डू दीज इन्फ्लुएंसर्स हैव, अगर एक बच्चा बैठा हुआ है हरियाणा किसी स्मॉल टाउन में, रोहतक में, उसके लिए हाउ इम्पॉर्टेंट आर दीज पीपल? दे आर बेसिकली वो एस्पिरेशन बेचते ना कि आज ये हुआ आज। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, जैसे साउथ में ना हम्बलनेस को बेचा जाता है, ह्यूमिलिटी को बेचा जाता है, सुधा मूर्ति जहाँ से आती है ह्यूमिलिटी बेच बेच के, तो साउथ का ये कल्चर है। बट नॉर्थ का जो पर्टिकुलर कल्चर है वो है शो ऑफ को बेचना। तो ये जैसे एल्विश यादव है, इसका बड़ा ये भी, इसका बड़ा USP है कि इसके पास पोर्श है, तो पोर्श गाड़ी है तो उसमें घूमता है, तो ये बार बार उसको शो ऑफ करेगा, या फिर इस बड़ी गाड़ी को शो ऑफ करेगा, फॉर्चुनर में जा रहा है, इस गाड़ी में जा रहा है, इतना कर रहा है, इतने रुपए का ये लिया, गुजरों में भी है ये देख भाई इतने रुपए का है, इतने रुपए का है। तो सारा इसमें एक अजीब गरीब शो ऑफ कल्चर भी इसका पार्ट है। तो जो कोई बंदा सुन रहा है उसको हरियाणा के अंदर, तो उसके लिए बड़ा एस्पिरेशनल है कि एक दिन मेरे पास भी ये गाड़ी हो, एक दिन मेरे पास भी ऐसा हो, तो उसको एक तरह से एस्पिरेशन बेच रहे हैं। ऑल तो जब एल्विश गिरफ्तार हुआ तो उसके जो पिताजी हैं अवतार यादव, तो उन्होंने बोला कि ऐसी हमारे पास कोई गाड़ी नहीं है, हमारे पास तो एक गाड़ी है वो भी किस्तों पर चल रही है जी। वो झूठ बोल रहे होंगे पता नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा होगा, क्योंकि एल्विश काफ़ी अच्छे पैसे कमाता है ब्रांड डील्स वगैरह से और इन सब चीज़ों से। हाँ, ही अर्न्स अ लॉट। Elvish has been arrested for consuming snake venom, allegedly. For selling snake venom. In the parties. NCR की पार्टी में लोग सांप से डंक मरवा के आई फील कराते हैं। स्नैक वैनम इज अ ड्रग इन रियली, हाँ इट्स अ बिग ड्रग, स्नैक वैनम बहुत बड़ा ड्रग है। फिर ये मेंढक का एक होता है DMT, बहुत बड़ा ड्रग है वो भी। तो इस तरह के हैं बहुत सारे, स्कॉर्पियन बहुत बड़ा ड्रग है, वो तो पाकिस्तान में बहुत फेमस है स्कॉर्पियन का ड्रग। स्कॉर्पियन से डंक मरवाते हैं और उससे हाई होते हैं, वो तो है वहाँ पे एपिडेमिक है पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तरफ, तो बहुत लोग वहाँ पे मतलब पागल हो रखे हैं स्कॉर्पियन के चक्कर में, स्कॉर्पियन डंक के चक्कर में। हाँ, तो ये तो एल्विश यादव हैड गॉट फेलिसिटेटेड बाय खट्टर क्या आफ्टर विनिंग बिग बॉस? या इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, आफ्टर विनिंग बिग बॉस, विच इज द
रेडिकुलस रियलिटी टीवी शो राइट व्हिच बेसिकली मींस कि आपका करियर डिक्लाइन पे है. तो वो भी अपना एक मार्गदर्शक मंडल टाइप की जगह है जहाँ पे ज़्यादातर वही आप तो खैर उन्होंने चेंज कर लिया, सोशल मीडिया स्टार्स को बुला रहे हैं. पहले तो जो लोग हो गया था ख़त्म हो गया था तो वो लोग आते थे और एक दूसरे से लड़ाई करते थे, बट हाँ खट्टर ने इसको किया तो वो भी अपने आप में बताता है कि इन्फ्लुएंसर्स कितने इम्पोर्टेंट हो गए इन्फ्लुएंस करने के लिए इतने लोगों को. तो खट्टर ने उसको बुला के वहाँ उसको किया. इट्स वेरी स्ट्रेंज. सो हाउ इज़ ये तो दिस इज़ अ वेरी ऑब्वियस एग्जाम्पल बट जनरली हाउ डज पॉलिटिक्स मूव थ्रू दिस इंटरनेट कल्चर स्फीयर. लाइक आप लाइक एक तो डायरेक्ट पॉलिटिक्स अगर बात करें पॉलिटिकल पार्टीज़ की बीजेपी कांग्रेस तृणमूल वगैरह वो इस नए चीज़ के साथ कैसे डील कर रहे हैं. बिकॉज आई थिंक टू रीच एनीबडी बिलो 25 मे बी इवन बिलो 30 यू नीड टू इंटरेक्ट विद दिस idiom because it became a very important language in a way. It's a different kind of language. ये सारी जो idioms है शुरुआत को देखोगे अगर memes की जैसे शुरुआत हुई तो basically एक motivational quote लिखा हुआ है तो motivational template है उसमें लिखे हुआ आपको motivational है तो उस पर demotivational लिख दिया तो वहाँ से memes की शुरुआत हुई थी initially कि हाँ ये कुछ लग रहा है motivational है but उस पर demotivational लिखा हुआ है तो it started from there. तो memes ऐसे ही बट फिर ये 4chan आया और ये सब 9gag से थोड़े बहुत famous थे. तो फिर धीरे धीरे मीम्स का जो पोटेंशियल है वो लोगों को समझ आ गया कि बेसिकली ये कम्युनिकेशन का इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टूल एंड इट्स एक्सट्रीमली चीप टू मेक मीम्स. कुछ चाहिए नहीं आपको लिटरली कुछ नहीं चाहिए मतलब आप सीधा जैसे कई लोग बोलते हैं ना कि पोएट्री ब्लैक के कॉन्टेक्स्ट में बोलते हैं कि ब्लैक्स को पोएट्री ज़्यादा लिखनी चाहिए बिकॉज इट्स वेरी इजी. कुछ नहीं आपको पेन और पेपर चाहिए तो आप इजीली उसको लिख सकते हो. नॉट लाइक मेकिंग अ मूवी नॉट लाइक मेकिंग अ मूवी. तो ऐसे मीम्स भी एक तरह से लोनर की पोएट्री है. इनिशियली तो ऐसी थी वो कि लोनर्स लिखते थे इनसेल टाइप के जो लोग थे वो अपने बैठे बैठे कुछ मीम्स बनाते रहते थे. बट उसका सिग्निफिकेंस तो बहुत ज़्यादा हो गया स्पेशली ट्रंप इलेक्शन जो हुआ था. ट्रंप और उसका वो वॉज अगेंस्ट ट्रंप उस टाइम पे the first time Hillary Clinton aur ye sab to wahan pe memes very much right wing especially there was a lot of pro Trump to US mein inhone Pepe the Frog US mein unhone us time pe matlab massive meme generation shuru ho gayi. Fir India ke andar bhi I think 14 to I don't know but dheere dheere 16 17 se kafi memes ko log seriously lene lag gaye the 16 17 18 ke baad especially political parties ko jab pata chala ki iski jo reach hai memes ki to wo to bahut hi next level reach hai to har social media handle abhi koi na koi gen z ke jo bhi famous templates hai wo use kar ke bana rahe hain. Congress bhi bana rahi hai. इनफैक्ट वो मेलोनी की मीम चलती है मेलोनी और मोदी की वो कांग्रेस पार्टी शेयर कर रही है. मतलब कभी सोचोगे भी नहीं कि माय गॉड रियली हाँ कांग्रेस पार्टी का ऑफिशियल हैंडल शेयर कर रहा है. फिर वो कुछ आम आदमी पार्टी वाले आजकल के जो रीसेंट मीम है मेलोनी इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इटली और प्राइम मिनिस्टर ऑफ इटली. तो जस्ट टू एक्सप्लेन हमारे कोई बूढ़े दर्शक भी देख रहे होंगे तो there was a meme that went around it was quite I mean it could be seen as sexist where It was obviously fantasy, but there was a joke made that Melanie, who was the Prime Minister of Italy, and Modi were in love with each other or dating each other and so on and so forth. And they ran a hashtag named Melody. Melody. Melody? I think Melody. So, तुम कह रहे हो कि ये इतना famous हो गया Congress ने भी उसको उठाया मोदी को attack करने के लिए. That's crazy. In fact, Melanie ने खुद अपने tweet पे hashtag मारा मोदी से जब मिली hashtag Melody. किसी लॉन्डे ने कानपुर में बैठ के मीम बनाया एंड इट हैज रीच्ड इटली लाइक राइट. नॉट जस्ट दैट यूक्रेन में जब हमला हुआ था रशिया का तो आप यूक्रेन का जो ऑफिशियल पेज मीम डाल रहा था. Really? मतलब वॉरफेयर चल रही है और आप मीम से उसका वो मीम से उसका कॉन्ट्रैक्ट लोग वो सरप्राइज हो रहे हैं मीम्स क्यों डाल रहा है रशिया पे मीम्स डाल रहा है और वहाँ पे क्योंकि उन्हें पता है कि नैरेटिव बनाने में बहुत बड़ा फैक्टर है. तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं तो अब इसका यूज़ अब बिकेम वेरी एक्सट्रीमली पॉलिटिकल. अब उसकी अलग से एजेंसीज होती हैं जो मीम्स बना के आपको देंगी उसके बहुत सारे पैसे लगते हैं फिर उसको कैसे वायरल करना है. तो बेसिकली कॉरपोरेट जब एंटर हो गया तो एक पहले तो ये एक लोनर्स का एक मीडियम था बहुत ही स्कैटर्ड सा बट अब ये इतना इसके अंदर स्टेक्स इतने हाई हो गए इंटरनेट के अंदर कि इट बिकेम समथिंग
which even I don't know what it is. Different thing. So one, जो तुम कह रहे हो ये the political parties when they're jumping into this space, around I think 2 or 3 weeks back, Prime Minister Modi did a felicitation of influencers. Yes, yes. Right, and very interesting. उसमें Prime Modi जी ने भाषण नहीं दिया, which is rare. Yeah. He just spoke to the influencers, and then the influencers went and said that. Then they praised Modi. Yes, so it was. Yes. I thought it was a genius bit of sort of marketing. Yes. That Modi did through these influencers, and so now these are so important that even the Prime Minister of India needs their help to win the next election. वो भी है. एंड बेसिकली मतलब डेमोक्रेटिकली आप देखो तो बड़ी सिचुएशन थोड़ी सी डेंजरस ये है कि आपने अगर आप ही अवार्ड देने लग रहे हो एक तरह से, प्राइम मिनिस्टर खुद ही दे रहा है. Right. तो आपने एक वो भी ख़त्म कर दिया, कोई डिसेंट होने की पॉसिबिलिटी जो मेन स्ट्रीम क्रिएटर के अंदर हो सकती थी, तो वही ख़त्म हो गई. क्योंकि आप मोदी जी से एक आपने हाथ मिला दिया तो ऑब्वियसली आप घर जाके उनकी बुराई तो नहीं करोगे, या फिर कोई ऐसे वीडियोज़ तो नहीं बनाओगे. तो बेसिकली मेन स्ट्रीम तो इंडिया में ये बड़ा वही है वियर्ड कि सारी जो मेन स्ट्रीम है क्रिएटर्स वगैरह जितने भी हैं वो पॉलिटिकली कुछ नहीं बोलेंगे, या फिर पॉलिटिक्स से हमेशा दूर रहेंगे, या फिर ब्रांड्स का उनको इतना डर लगता है कि मेरा कोई ब्रांड ना चला जाए या ब्रांड से मेरा कुछ ना हो जाए. तो बड़ा मीक सा इन्फ्लुएंसर कल्चर है यहाँ इंडिया का, जो कि इतना स्ट्रांगली एक कल्चर और डिबेट को नहीं इन्फ्लुएंस करता जैसे कि US में अगर आप देखो, जहाँ पॉडकास्ट वगैरह हिला देते हैं पॉलिसीज को, या फिर यू नो करंट पॉलिटिक्स को, या वहाँ के इन्फ्लुएंसर होते हैं वो स्टैंड इस तरह के लेते हैं, स्पेशली ब्लैक इन्फ्लुएंसर जो भी हैं वो इस तरह के लेते हैं, या कमेडियंस होते हैं वो इस तरह की बातें करते हैं कि गवर्नमेंट भी सुनने को उस पर मजबूर होती है. यहाँ पर उल्टा है, यहाँ पर बस मस्ती में रहो, हाथ जोड़ के रहो टाइप का. तो हाँ, वो उसमें इन्फ्लुएंसर वाला जो, तो उसमें मुझे भी बुलाया था वैसे उन्होंने, कुछ ईमेल तो भेजा था उन्होंने. तो वो हाँ, तो वो है अभी इसमें. और बाकी आई मीन इन्फ्लुएंसर का जो अपना कुछ अभी तक कुछ प्रेस्टीजियस अवार्ड सिस्टम शुरू हो नहीं पाया. जैसे आप फिल्म मेकर हो तो आपको कैंस मिल गया तो आपके लिए बहुत बड़ी बात है, एकेडमी मिल गया तो बहुत बड़ी बात है, अगर राइटर हो तो बुकर मिल गया या फिर पल्सर मिल गया, इस तरह के बहुत सारे रिस्पेक्टेड मीडियम्स हैं. ये इन्फ्लुएंसर्स वाला है, उसमें अभी तक कोई भी रिस्पेक्टेड अवार्ड या फिर इस तरह का कुछ नहीं जिसके लिए आप एस्पायर कर रहे हो. एक बेकार सा कुछ कॉस्मो करके आता है, वो भी नॉनसेंस अवार्ड है. तो इस तरह के अवार्ड्स है, इस अब है ना मोदी जी का. मोदी जी का वो बन जाए कुछ प्रेस्टीजियस तो अलग बात है, बट इसमें कुछ हाँ अवार्ड्स में अभी इस तरह का कुछ नहीं है कि इस पूरे सर्किट के अंदर पूरी तरह से अभी प्रेस्टीज या फिर इम्पोर्टेंस का सेंस आया नहीं कि लोग सीरियसली उस तरह से लें कि इनकी बातों में कोई दम है, वो इस तरह से लेते हैं कि इन्फ्लुएंस करते हैं, दैट्स इट. तो यहाँ पर अनुराग, जो जैसे तुम कह रहे हो, मुझे ऐसा एक आउटकम लग रहा है कि वहाँ लेफ्ट, जो लेफ्ट लिबरल जो भी कहिएगा, प्रोग्रेसिव, दैट लार्जर स्फियर, देयर रिप्रेजेंटेशन इन इंटरनेट कल्चर इज क्वाइट लो. एंड आई कैन थिंक ऑफ वन एक्सेप्शन टू दैट, विच इज ध्रुव राठी. ध्रुव राठी इज very big. That recent video release on dictatorship, I think, went viral. Even the BJP had to react. Itna bada ho gaya. He's almost doing a journalist job, jo bichara hum log nahi kar rahe. So why do you think that is? Like, why is the left progressive space so low? Why is it so right-wing oriented? हाँ, मतलब ध्रुव राठी एक एग्जांपल है कि जिसके वीडियोस लाइक यू मेंशन कि बीजेपी भी थोड़ा सा हिलती है देख के, या फिर डरती है कि इसका इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है. और सिंस ही लिव्स इन जर्मनी, वो भी एक अच्छी बात है. यहाँ पे करो तो थोड़ा और मुश्किल होगा, बट या ही इज डूइंग हिज वर्क फियरलेसली इन दैट सेंस. लेकिन लेफ्ट के बारे में अगर बोला जाए कि, या प्रोग्रेसिव चलो मैं बोल लूँ, लेफ्ट तो बड़ा वेग फिट टर्म हो जाएगा. कई कंटेंट क्रिएशन जो है कोट अनकोट, दैट इज ऑल्सो ऑलवेज नॉट बाई द इंस्पायर्ड बाई द आइडियोलॉजी, इट इज ऑल्सो इंस्पायर्ड बाई द इंगेजमेंट रेशियो, टू बी वेरी ऑनेस्ट. तो आप कोई बात बोल रहे हो, उसका इंगेजमेंट कैसा है, उससे भी बड़ी चीज़ें डिक्टेट होती है. कई बार उससे आपकी आइडियोलॉजी भी शेपअप हो जाती है, अगर उसमें पर्टिकुलर चीज़ में इंगेजमेंट ज़्यादा है. तो आई हैव सीन पीपल स्लोली शिफ्टिंग टुवर्ड्स दैट बिकॉज दे रियलाइज बोले यहाँ तो कुछ नहीं रखा, इधर जाते हैं. कई सारे क्रिएटर भी मैंने देखे शुरू में बड़े लेफ्ट और उस तरह के रहे, फिर धीरे धीरे खिसकते खिसकते सेंटर या फिर थोड़ा सा उधर चले गए कि यहाँ पर ज़्यादा है.
तो वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है. इट्स नॉट जस्ट कि मुझे आइडियोलॉजी के लिए करना, बिकॉज सोशल मीडिया इज बेसिकली अ रिवॉर्ड सिस्टम. अगर वो आपको रिवॉर्ड ही नहीं दे रहा, आप कितने भी फिर इंस्टेंट रिवॉर्ड सिस्टम, इट हैज टू बी इंस्टेंट रिवॉर्ड. विद इन आवर्स यू गेट. वो थोड़ी कि उसूलों से आप नारे लगा रहे हो कि मैं उसूलों से क्रिएट करूंगा. आपको जब 5 लाइक आएंगे तो आप रोने तो लग ही जाओगे ना. मतलब वो बहुत ही डिप्रेसिंग सा होता है. आप देखो आपके वीडियो में कोई देख ही नहीं रहा, या फिर कोई लाइक ही नहीं आया, आपने फोटो डाली कुछ आया ही नहीं, देन यू चेंज योर कंटेंट, देन यू चेंज योर थिंग. ऐसा होता है इन जनरल. तो वो सभी लोग करते हैं, इसमें गलत क्या है. मैं कई बहुत ही क्या अभी बॉलीवुड कर रहा है, सभी लोग का चल नहीं रहा, वो चेंज कर रहे हैं क्योंकि पहले उनकी थोड़ी प्रोपोगेंडास वगैरह चल रही थी, अभी चल नहीं रही तो वो भी देख रहे हैं भाई इसका कोई मतलब नहीं. तो इट्स मार्केट के अंदर हर चीज़ इतनी कोई स्ट्रॉन्ग आइडियोलॉजिकल बेसिस पे मेरे हिसाब से नहीं है. दूसरी चीज़, चलो जो भी है भी है इस वक्त, अगर मैं इन्फ्लुएंस की बात करूँ कि क्यों नहीं है इतना ज़्यादा, तो अभी जो इतने भी क्रिएटर्स वगैरह हैं, आई डोंट वॉन्ट टू साउंड एजिस्ट, बट उनकी थोड़ी सी एज भी मतलब ज़्यादा है, तो वो कनेक्ट नहीं कर पा रहे जो आजकल के मतलब जो प्रोग्रेसिव प्रोग्रेसिव के अंदर भी हैं, मतलब वो एक अलग एज और अलग ग्रुप को वो करते हैं इन्फ्लुएंस. बट जो यंग है उनके लिए उसमें कुछ नहीं, क्योंकि दे आर नॉट स्लीक, उनकी प्रेजेंटेशन उतनी इंटरेस्टिंग नहीं है. थ्रूराठी का ये सबसे बड़ा एडवांटेज है कि उसकी जो एडिटिंग का जो स्टाइल है, या फिर जिस तरह से वो पूरा प्रेजेंटेशन है, वो इतना इंटरेस्टिंग है कि आप हिल नहीं पाओगे, देखते ही रहोगे, क्योंकि वो उसको आता है, या उसकी टीम जो भी कर रही है उसको आता है कि बेसिकली किस तरह से एक स्लीक प्रोडक्ट बनाया जाए जो कि हर एज को वो करे. भाषा भी कितनी लाइन दैट ही गिव. नमस्कार दोस्तों, तो आज हम देखेंगे मोदी जी ने वॉर रुकवा दी पापा. तो बेसिकली दीज आर द इंटरनेट एस्थेटिक्स एंड ही नोज इट वेल. बट हमारे तो ही इज अ यंग क्रिएटर इन दैट सेंस, बट इतने ज़्यादा यंग क्रिएटर्स नहीं है जिनके पास टेक्नोलॉजी को भी समझते हैं, एडिटिंग को भी समझते हैं, तो वो नहीं समझते. तो वो बहुत ज़रूरी है. अगर आपको एक अच्छा मैसेज भी पहुंचाना है, तो यू हैव टू बी वेरी स्लीक एंड यू हैव टू बी वेरी इंटरेस्टिंग विद इट, विच इज़ आई थिंक नॉट देयर. एंड थर्ड इज़ आई थिंक ऑडियंस, लाइक यूट्यूब पर मैं जितना भी देख रहा हूँ, प्रीडोमिनेंट बहुत ज़्यादा राइट की तरफ जो ऑडियंस है वो बहुत ज़्यादा है इन जनरल इंडिया की जो यूट्यूबर, क्योंकि यंग एज हैं, बच्चे हैं. तो मैंने एक दिन ऐसी मजाक में लिखा था फेसबुक पे कि यू आर बॉर्न राइट विंगर, लिबरलिज्म इज एन एक्वायर्ड टेस्ट. बेसिकली बचपन में आप एक सोसाइटी में जब आते हो, और आपका बचपन क्या होता है, मिमिक्री होती है, जहाँ जो जो आप देखते हो सिख सोसाइटी की मिमिक्री होती है ग्रोइंग अपीयर्स, जब तक कि आप कुछ रेबेल ना करो एक तरह से उस स्ट्रक्चर से निकलने के लिए, तब तक आप राइट या फिर कंजर्वेटिव या फिर उस तरह की वैल्यूज के अंदर ही जीते रहोगे. तो आजकल रेबेल का सिस्टम हो गया बींग गोइंग टू द राइट, विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग. लाइक इट अभी उन्होंने एक सर में डाल दिया कि आपको इतने सालों तक गुलाम बना के रखा था, आप टेक्नोलॉजी के मैट्रिक्स के अंदर थे ये वो, और अभी आप मैट्रिक्स से निकलो, या फिर ये सब उन्होंने बना दिया. अब नाउ इट्स लाइक यू नो स्टिकिंग अप टू दैट रिलीजियस आइडेंटिटी जो कि मेन स्ट्रीम हो चुकी है, तो वो चेंज हो गया एक तरह से. राइट विल वेरी ऑफन लाइन आई सोशल मीडिया एंड से कि अच्छा दिस इज एंटी लटियंस. हालांकि लटियंस अभी उनके ही हाथ में है, बट स्टिल यू नो विक्टिम कॉम्प्लेक्स उन्होंने बहुत अच्छे से वो, एंड उसको वेपनाइज कर दिया है विक्टिम कॉम्प्लेक्स को, लाइक एज इफ कि कोई बहुत बड़ा यू नो मॉरल चीज कर रहे हैं बाय डूइंग अ रील और समथिंग लाइक दैट. सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, लाइक इट्स बिकम कूल टू बी राइट विंग फॉर अ यंग पर्सन. या दैट्स बिकॉज़ ऑफ द प्रोपेगेंडा मशीनरी, वो इतनी इंटेंस है, रील्स का बॉम्बार्डमेंट है, वीडियोस का है, शॉर्ट्स का है. तो इतना लेफ्ट ने कभी या प्रोग्रेसिव ने इस चीज़ पे टैप ही नहीं किया कि वो किस लेवल पे क्रिएट कर रहे हैं ये लोग. तो वो इतना करोगे तो नॉर्मली कोई देखा, फिर वो आंखों से वो क्या बोलते हैं उनकी आग निकलवा देते हैं कई रील्स में. उसमें देख के आपको, आप भी दो बार देखो बोला अरे मैं कन्विंस तो नहीं, बिकॉज दे दीज थिंग्स आर वेरी कन्विंसिंग. तो आप कोई भी आइडियाज़ को एक पर्टिकुलर फॉर्म के अंदर, अच्छी फॉर्म के अंदर ला के कन्विंस कर सकते हो लोगों को. तो उसके अंदर राइट विंगर्स डिड अ वेरी गुड जॉब इन दैट सेंस ऑफ कन्विंसिंग पीपल देर आइडियाज़. प्रोग्रेसिव सेक्शन आर इन दैट सेंस वेरी मच लेजी ऑन इंटरनेट, जो कि इन जनरल भी आरएसएस वाले 5 बजे उठते हैं, जेएनयू वाले 11 बजे उठते हैं, गंगा ढाबा में जाते हैं उसके बाद. तो वन थिंग दैट आई वांटेड टू जंप ऑफ हियर इज दैट ऑब्वियसली व्हाट यू आर सेइंग इज यू नो एन ऑब्वियस फैक्ट दैट द राइट इज ह्यूज ऑन द इंटरनेट, इट इज द हेजेमोनिक फोर्स, द डोमिनेंट फोर्स. बट वन थिंग दैट आई हैव सीन यू नो कमिंग बैक टू द राउंड टेबल डिस्कशन is that the internet, because it is so, again what you said, it's so distributed, कोई तो सेंट्रल चीज़ नहीं है,
that it also allows space even in a small way for small, you know, to use a word, minority ideologies to come up, right? So it could be caste. Another, I think, one that has made a lot of influence is, you know, just gender ideology. Yes. The fact that, yes, especially in the West, yes, especially in the West, right? Things like queerness and so on, they have become matter of fact, at least in some circles on the internet. Yes. In a way that I don't think was true when I was growing up and there was no internet. Right. So at that time it was still a very niche ideology. You had to go to a specific space and then you could, you know, enact out your queerness and so on and so forth. To some extent, I think it's also true for language. तो मैंने जैसे देखा है कि मगी पर रील्स बन रहे हरियाणवी जो अप हुआ है ये इंटरनेट के बिना हो सकता था. मैं अभी गाना हरियाणवी सुन के आ रहा हूँ, ढाई लीटर दूध वो सुन के आ रहा हूँ. सुना दो नहीं, उस गाना है, बजेगा उसमें, बहुत अच्छा गाना है. ढाई लीटर दूध सुनना अगर आप. ढाई लीटर दूध, अच्छा ठीक है, सब ढाई लीटर दूध सो टिक्कड़ खाऊं सो, बहुत अच्छा गाना है. तो इज दिस ऑल्सो ट्रू कि ये जो जैसे हरियाणवी क्वेयरनेस, यू नो, ऑल दीज स्मॉल थिंग्स दैट डिडंट गेट मेनस्ट्रीम हाईलाइट, यू नो एजुकेटिंग पीपल अबाउट कास्ट दैट राउंड टेबल डिड, इज दैट डज इंटरनेट कल्चर ऑल्सो गिव अ स्पेस टू दैट? या इस तरह की सारी माइक्रो आइडियोलॉजी इन टर्म्स ऑफ इंटरनेट बोल रहा हूँ, आइडियोलॉजी सारी बड़ी है, बट वो हर चीज़ का स्पेस है इंटरनेट के अंदर. छोटे छोटे सर्किल हर चीज़ के बने हुए हैं. तो वो ये है कि आप क्या ढूंढना चाहते हो आपको दिख जाएगा इंटरनेट के अंदर. हर चीज़ का उस तरह से तो बना हुआ है. और ये क्या मतलब मेन स्ट्रीम को भी इन्फ्लुएंस करता है? लाइक वॉट इज दैट, वॉट इज द, लाइक फॉर एग्जाम्पल वेन यू सेड, वेन वी स्टार्टेड, वेन यू सेड लाइक राउंड टेबल मेड अ बीच हेड, and then I think we were all forced to follow like these things. I mean obviously there were other things, it wasn't just round table per se, but round table was a big part of that. So does it, like, even in a small way, does it like go through the culture? It can, because especially जो Twitter इसमें बड़ा important है, उसके अंदर कई सारे discourse जो news channel में होते हैं Twitter से pick up होते हैं, तो पहले तो चलो फिर भी news channel थोड़े से इंटरेस्टेड थे डिफरेंट व्यू पॉइंट. अब तो वो तो ख़त्म हो चुका है, न्यूज़ तो एक तरह से मतलब बर्बाद मीडियम हो गया, टीवी का जितना भी है. तो वहाँ से सारी चीज़ें होती थी. लेकिन अगर मैं एंटी कास्ट की बात करूँ तो बहुत सारे, अगर मूवमेंट के साथ ही अलाइन हो जाए तो कई चीज़ें इसने चेंज किया डिस्कोर्स ने ऑनलाइन. फॉर एग्जाम्पल मैं वो जब एक बार कोर्ट ने एक डिसीजन दिया था कि एस सी एस टी एक्ट को हम थोड़ा डाइल्यूट करेंगे, तो वो एक पूरे देश में मूवमेंट शुरू हो गया था. और वो मूवमेंट शुरू का पहली नींव थी ना वो ट्विटर और फेसबुक और इनके थ्रू हुई थी, जहाँ पे इस चीज़ को मोबिलाइज किया गया और वो किया गया. अभी जैसे कोई, सो आई हैव एक्चुअली डन अ स्टोरी ऑन दिस आल्सो व्हिच वाज वेरी इंटरेस्टिंग, क्योंकि जब उस वक्त जो जो प्रदर्शन हुए थे, पहले प्रदर्शन होता था, दिस इज ऑल्सो ट्रू ऑफ शाहीन बाग टू सम एक्सटेंड, द एंटी सीए मूवमेंट, पहले आपको एक संगठन चाहिए होता था, क्योंकि एक लीडर आके बोलता था कि कल हम 5 बजे गांधी मैदान में मिलेंगे, ठीक है, और तब वहाँ पर छोटे छोटे वर्कर जाते थे कि प्लीज़ दीदी आ जाइए ये वो. अब सब व्हाट्सएप पर हो रहा है, व्हाट्सएप ग्रुप बनाते हैं उसी के थ्रू हो रहा है. एंड दे देयर वाज अ ह्यूज, फॉरगेटिंग इट हैपेंड ऑन अ स्पेसिफिक डे, देयर वाज अ ह्यूज मूवमेंट अगेंस्ट द एससीएसटी एक्ट एंड अगेंस्ट द डाइल्यूशन ऑफ एससीएसटी, एंड इट एक्चुअली फोर्स्ड अ रोल बैक. बहुत बड़ा मूवमेंट हुआ था पूरे ऑल ओवर इंडिया, और अगले दिन उनको करना पड़ा. तो इस तरह की कई बार होती है. कई ये बोल रहा है संविधान चेंज कर देंगे, एक कोई तो था उसने बोला था कि वी शुड टॉक अबाउट इट, आई फॉरगॉट हिज नेम, मिंट में आया था शायद कॉलम, फिर अगले दिन उसको सॉरी भी बोलना पड़ा. तो बेसिकली इस तरह के कोई पर्टिकुलर चीज़ें हैं जो आई थिंक स्पेशली, या फिर वो भी देख लो ना, अभी रिसेंटली मुस्लिम के अंदर भी एक जो वीडियो वायरल हुआ था नमाज पढ़ते हुए का, तो उसको सस्पेंड उन्होंने किया क्योंकि वीडियो आया था जो लाती मारा था, नूपुर शर्मा की हेट स्पीच थी, तो उसके बारे में उनको हटाया. तो इसके थ्रू मतलब अब ऐसा नहीं कि हर चीज़ कुछ बहुत बड़ी चीज़ें बदल जाएंगी, बट कुछ एक्सट्रीम केसेस के अंदर इट डज कैरी फॉरवर्ड दी कॉन्वर्जेशन. तो इसीलिए इवन किसान आंदोलन देख लो ना, लास्ट टाइम पे जो किसान आंदोलन था, तो उसके अंदर सोशल मीडिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था. सोशल मीडिया पे इतने सारे जो जर्नलिस्ट थे जो उसको कवर कर रहे थे, इतने सारे लोग इसको शेयर कर रहे थे. तो इस बार जब किसान आंदोलन शुरू हुआ था, पहला काम ही उन्होंने ये किया कि सारे जर्नलिस्ट जो भी शेयर कर रहे थे, मंदीप पूनिया, इन सबके अकाउंट ही उड़ा दो. और ये मेनस्ट्रीम जर्नलिस्ट नहीं है, ट्विटर पर ही है, ट्विटर पे थे और काफ़ी अच्छे कर रहे थे. मंदीप पूनिया ने जो उनका गाँव सवेरा चैनल था, वो सारे उड़ा दिए.
बोले कि इनके चैनल सबसे पहला काम ये करो अगर किसान आंदोलन खत्म करना है चैनल उड़ा दो। और इस तरीके सफल और वो सफल हुआ क्योंकि आपको दिखती नहीं कोई खबर। मैं खुद मुझे कोई खबर ही नहीं दिखती ट्विटर पे जब तक मैं ना जाके उसको परस्यू करने की कोशिश करूं। तो बहुत डेडिकेटेड और खुद ही एक्टिविस्ट हाँ, तो वो नहीं पॉसिबल। सब लोगों को दिखना चाहिए कि ट्विटर पे क्या ट्रेंड चल रहा है क्या कॉन्वर्सेशन चल रही है और उस पर मैं अपना एक जवाब ओपिनियन दे दूंगा या फिर उस धारा में मैं भी अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन दे दूंगा। ऐसे ही होता है। ट्विटर है बहुत छोटा कंपेयर टू यूट्यूब इन इंडिया राइट। द मेन मास ट्विटर है छोटा बट इसका इन्फ्लुएंस ज्यादा क्योंकि यहाँ पे सारे पॉलिटिशियंस और ये सारे लोग हैं जो कि इन्फ्लुएंशियल हैं। तो इंडिया में ये भी एक चीज होती है कि इन्फ्लुएंस करने का भी एक सिस्टम होता है। ऐसा नहीं है कि किसी के मिलियन फॉलोअर हो तो वो बड़ा इन्फ्लुएंसर है एज कम्पेयर टू किसी के 30,000 फॉलोअर हो सकता है किसी के 30,000 फॉलोअर हो बट उस 30,000 में वो फॉलोअर हों जो पॉलिसी मेकर्स हों। उस 30,000 में वो लोग हों जो कि एलिट्स ऑफ द सिस्टम हो जो कि आपकी बात सुन के चेंज होके और फिर वो अपने नीचे बहुत सारे लोगों को चेंज कर सकते हैं। कोई पॉलिसी मेकर ऐसी पॉलिसी ला के अपने नीचे करोड़ों लोगों को वो चीज़ को चेंज कर सकता है। तो इन्फ्लुएंस को भी जब हम देखते हैं नंबर गेम वाला बड़ा इट्स नॉट अ राइट वे टू लुक एट द इन्फ्लुएंस। तो उसी तरह से ट्विटर की मतलब इसका जो पॉपुलेशन है इंडियंस का बहुत ही कम है बहुत ही ज़्यादा कम है लेकिन इसके अंदर लोग बड़े इन्फ्लुएंशियल हैं जो रहते हैं तो वो चीज़ों को बदल सकते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। सबसे पहले जो ट्वीट इनिशियली जो ट्विटर यूज़र था इंडिया का पॉलिटिशियन वो शशि थरूर था राइट। और शशि थरूर ने एक ट्वीट किया था कैटल क्लास पे उसके लिए उसको बहुत गालियाँ पड़ी थी और सब ने उसका विरोध किया था। कांग्रेस ने भी उसको मतलब हड़काया था कि ये क्या ट्वीट हुआ कोई समझता ही नहीं था। और मुझे आज भी याद है एक NDTV का कोई पत्रकार था वो अभी भी एक्टिव है अब वो राइट विंग बन गया तो वो पत्रकार का मुझे आज भी याद है क्यों ट्विटर पे ही बतियाते हैं आजकल के पॉलिटिशियन। तो ही वॉज लाइक ट्विटर बहुत छोटी चीज़ है वो ट्विटर पे पागल हुआ जा रहा है पत्रकार आज के टाइम पे एंगेजमेंट के लिए। तो वही मैं कह रहा हूँ ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि एक टाइम पे जो जिस मीडियम को आप कह रहे थे कि बड़ा ही छोटा सा और उस तरह का मीडियम है अभी वो सबसे बड़ा इन्फ्लुएंशियल मीडियम है। What you are saying, you know, of sort of like niche ideologies getting prominence, although this is not really a niche ideology. One of the things is pre-internet is कि आप अगर कोई बहुत highly conservative ideology है, वो आप भले ही living room में बैठ के बात कर ले, वो generally छपता वपता नहीं था, right? It's really difficult to you know say that you know men are better and upper caste are better and majority religion is better. It's a direct कोई लिखता नहीं था paper में, भले ही there might be other ways of saying it. But directly कोई नहीं लिखता। One of the interesting or maybe disturbing things that is happening is, for example, let me take this idea of masculinity. तो आज बहुत सारे ये जो you know male influences have come, जिसको obviously मतलब सरदार है Andrew Tate, ठीक है, but there are also Indian sort of male influencers who'll come up and say, you know, you must not marry a woman who's been with another man and what is the body count and this and that. This sort of toxic sort of masculine ideology that has gone through. How much is that impacting say like a 16-year-old boy, because it's his world, right? Yeah, I mean jo west ka Andrew Tate ka rise dekhoge to uska bhi ek particular एक history hai uske piche bhi. Jaise initially ek influencer tha who calls himself XK if I'm not wrong, Milo Yiannopoulos, something like that his name, right. बहुत बड़ा नाम था Milo Yiannopoulos, तो वो बहुत पॉपुलर था और उससे पहले मतलब इंटरनेट पे थोड़ी बहुत फेमिनिस्ट और उनके डिस्कोर्स और वो सब चलते थे तो वहाँ पे फिर जैसे Milo आया तो वो पहला Milo था जो डिबेट्स में जाता था और वो इंटरनेट पे लिखते हैं ना वो ओन दी फेमिनिस्ट टाइप का वो जो एक क्लिकबेट से लिखते हैं पॉन या मतलब ही ओन द डिस्ट्रॉयड द फेमिनाजी और उस टाइम पे जो चलता था तो Milo उसके अंदर एक वो था तो वही बिकेम वेरी फेमस एट दैट टाइम और वो उसके वीडियोस बहुत लोग देखते थे। फिर Milo के बाद में एक आया आपका जॉर्डन पैटरसन उसने 12 रूल्स ऑफ लाइफ लिखी कि कैसे क्या किस तरह से जीना है एंड ही गेव बेसिकली एक जो पापा बोलते हैं कि क्लीन योर रूम बकाओ। और उसने फिर एक उसका कॉलेज कैंपस के अंदर एक जेंडर वॉर टाइप का हो गया था कि मैं प्रोनाउंस यूज़ नहीं करूँगा और ये सारी चीज़ें हो रखी थी तो बेसिकली जो कैंपस के अंदर जो भी सोशल जस्टिस वॉरियर जिनको ये बोलते हैं उनके खिलाफ ही वॉज लाइक टेकिंग देम हेड ऑन। तो वो एक
वेव थी कि सोशल जस्टिस वॉरियर को किस तरह से डिस्ट्रॉय करना है, सोशल जस्टिस वॉरियर जो कॉन्सेप्ट है वो कैसे अमेरिका को या फिर कनाडा या फिर इन जगहों को वेस्ट को खोखला कर रहे हैं अंदर से। तो यहाँ से ये निकल के आए, तो ये माइलो आया, फिर जॉर्डन पीटरसन आया। तो जॉर्डन पीटरसन के जो सबसे ज़्यादा वीडियोस थे वो यही थे कि हाउ इट जॉर्डन पीटरसन डिस्ट्रॉयस एस जे डब्ल्यू सोशल जस्टिस वॉरियर। तो ज़्यादातर वीडियोस इस तरह के आए कि ये किस तरह से उसने किया। फिर धीरे धीरे फिर एलेक्स जोन्स आया वहाँ पे। एलेक्स जोन्स भी एक पर्सनैलिटी है, बड़ा पागल आदमी है वो, तो उसने भी इसी वेव के अंदर आया कि जो कि थोड़े से This is all impacting India. India में इसका कंजम्पशन हो रहा है। India में मैं बताता हूँ कैसे हो रहा है, क्योंकि फिर उसके बाद में जो रोगन आया, तो जो रोगन contrary to how people read him is little more sensible. ऐसा नहीं कि वो इंडिया में लेफ्ट ने उसका एनालाइज किया कि वो सिर्फ लूनीस को बुलाता है, ऐसा नहीं है। वो कॉर्नल वेस्ट के साथ भी बड़े अच्छे पॉडकास्ट है उसका, और बहुत सारे अच्छे फिगर्स के साथ भी, तो मिक्स है। बट उसका तो ही इज़ नॉट टॉक्सिक इन दैट सेंस, बट उसका मस्कुलैनिटी का आइडिया बड़ा वो है कि लाइक अमेरिका मस्कुलर, और आपको बॉडी बनानी है, ये करना है, और आपको एज अ प्रिपेयर रहना है कि लाइफ इतना है। तो ये सारी एक MMA फाइटर भी है, और बहुत अच्छा उसका फिजिक वगैरह भी है, लेकिन वो इन कैटेगरी में मैं नहीं मानूंगा, बट ही इज़ गुड फ्रेंड्स विद दीज पीपल, और वो सब उनको पॉडकास्ट बुलाता है। तो ये एक वेव वहाँ पे चली आ रही। तो और जो रोगन का भी थोड़ा सा स्टैंड अगेंस्ट SJW और इन सब के लिए था, ठीक है। तो वो मैं वेस्ट का एक वेव बता रहा हूँ कि उसका एक लिंक है। फिर उसके बाद में ये आया अपना क्या नाम बताया मैं भूल गया, एंड्रू टेट। तो एंड्रू टेट जब आया तो एंड्रू टेट ने पूरा वो चीज़ें जो लोग थोड़ा मतलब सटली बोल रहे थे और ये सब बोल रहे थे, तो इसने बिल्कुल हार्डकोर उस टाइम पे थोड़ा क्रिश्चियन और आइडिया से इंस्पायर्ड और उस तरह का एक कॉन्जर्वेटिव, ऑल्दो आप मुस्लिम बन गया हो तो उस टाइम पे वो था, और बच्चों को बता रहा था कि कैसे करना चाहिए। एंड द थिंग विद हिम इज दैट ही इज एन आर्टिकुलेट पर्सन इन दैट सेंस। वो जिस तरह से बोलता है और जितना जल्दी बोलता है, एक तो टाइम नहीं लगा रहा, बहुत जल्दी बोलता है, तो इज परफेक्ट मटीरियल फॉर दैट स्पीकर, एकदम परफेक्ट मटीरियल फॉर 60 सेकंड रील, 75 सेकंड रील। उसको मैं आप देखोगे तो उसके आर्टिकुलेशन से अगर आप यंग हो और ज़्यादा सोचते नहीं हो तो आप इन्फ्लुएंस हो जाओगे कि अरे ये तो बहुत सही बात बोल रहा है, इसमें क्या गलत है, तो बिल्कुल सही बात है। तो उसका इन्फ्लुएंस भी एक तरह से वहाँ से था। अब इंडिया के जितने भी, इंडिया का बेसिकली 2-10 साल लगते हैं, जो वेस्ट में हो गया जैसे पॉडकास्ट 10 साल पहले वहाँ पे फट गए थे, बहुत ही ब्रेक थ्रू कर गए थे, 10 साल बाद यहाँ पे आए। तो हमारे यहाँ के जो जो पॉडकास्ट का और इन सब चीज़ों का भी जो एक तरह से एस्थेटिक डिसाइड होती है, तो वहाँ के इन्फ्लुएंसर से होती है। तो इंडिया में भी आ रहा है तो उसका इन्फ्लुएंस यहाँ है, क्योंकि वी लुक टू देम कि वहाँ पे कैसे आ रहे थे। जो रोगन के बहुत कॉपीकेट्स हैं इंडिया के अंदर, जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वही बातें करते रहते हैं कि बात क्या बोलते हैं कि ठंडे पानी में नहाना है, बर्फ़ में नहाना है, और ये सारी चीज़ें हैं कि मीट खा, वॉट एवर जो भी वो करता है, वो सारी चीज़ें। आई मीन आई थिंक जस्ट हाउ पावरफुल इट इज़। आई हैव अनफॉर्चुनेटली सीन एनिमल एंड आई फॉर सम रीज़न आई हैड अ स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन दैट अ लॉट ऑफ द थीम्स दैट ही वॉज डीलिंग विथ वर टेकन ऑफ फ्रॉम this internet male culture, you know, this caste supremacy right? So yeah. Like this is all, see, yes, caste supremacy, but ye jo you know all these like biological women and all, ye I don't know ye kahan alpha se male. Ye, alpha male, this caste supremacy to bina internet matlab wo to matlab bahut din se chala aa raha hai, theek hai, internet has got nothing on it, but this is specifically I thought this movie could not have existed without internet culture. ये सारे कल्चर, ये अल्फा मेलनेस का जो आइडिया है, जो रणवीर कपूर जो किरदार निभाता है, ही इज बेसिकली अ गाय विथ रील्स अकाउंट, लाइक ही इज अ मीम, ही इज अ डैंक मीमर बेसिकली। हाँ, इंटरनेट का भी, और मेरे हिसाब से इस तरह की एनिमल और ये जो हाइपर मस्कुलिन का जो फॉर्म था, ये तो हिस्सा रही है तेलुगु फिल्म्स का भी रही है, बॉलीवुड का भी रही है। वांगा रेड्डी बस उसको कुछ नेक्स्ट 2-3 लेवल और ऊपर ले गया, बाकी इंडियन सोसाइटी में इस तरह की वायलेंट फिल्में और ये सारी चीज़ें तो आई मीन दे वर पार्ट ऑफ इट इन दैट सेंस। बट वांगा रेड्डी ने ये कि नॉर्मली उसमें एक पर्टिकुलर मॉरल यूनिवर्स होता है बाकी फिल्मों में, तो हाइपर में फिर वो एंड में बंदा सुधर जाता है या कोई लड़की आती है वो सुधर जाता है टाइप का, इस तरह का होता है। बट वांगा रेड्डी में वो है कि सुधरता ही नहीं, वो कोई आर्क नहीं, कोई मॉरल आर्क नहीं, मॉरल कुछ नहीं है। तो इज अ प्योर निहिलिस्ट फिल्म इन दैट सेंस, अ वेरी वायलेंट निहिलिस्ट फिल्म। तो वो थोड़ी सी डिस्टर्बिंग उसके अंदर है कि एंड में उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आपको ये लगे कि ये नहीं करना चाहिए। अगर मैं देख रहा हूँ 16 ईयर का तो मुझे ऐसा लगे कि अरे ये गलत है, मैं पहले तो ताली बजा रहा था बट एंड में मुझे ऐसा नहीं करना है। उसमें नहीं, उसमें है कि वही है।
और मैं देख रहा था तब भी, मतलब चलो वो एक अलग डिस्कशन है एनिमल का, बट हाँ इसके अंदर भी ये सारी जो जो इनिशियली टीनेजर के अंदर जो अल्फा मेल सिग्मा और ये सारी चीज़ें, तो वो एक लिंक तो है उसके अंदर दोनों चीज़ों के अंदर. Going back to where we started a long time back of being on the internet all the time, one of the things that I've noticed, Anurag, is especially if you're like a Gen Z kind of boy or a girl, is this extreme sharing on the internet. ठीक है, like कुछ भी हुआ, पापा के साथ झगड़ा हो गया, girlfriend के साथ झगड़ा हो गया, ये हो गया, वो हो गया, etc. etc. जो जिंदगी के जो सीक्रेट्स होते हैं हमारे, which I would only tell maybe to माई क्लोज फैमिली और क्लोज फ्रेंड्स, मैं देख रहा हूँ कि दे आर पोस्टिंग इट ऑनलाइन फॉर 5,000 पीपल टू रीड. लाइक वॉट इज कॉजिंग दिस, लाइक इज दिस सम लाइक लोनलीनेस एपिडेमिक, दे हैव नो वन टू टॉक टू, इंटरनेट इज देयर बेस्ट फ्रेंड, क्या हो रहा है यहाँ पर? इंटरनेट इज द ओनली वे दे टॉक नाउ. लाइक शेयरिंग तो बेसिकली एक ह्यूमन वो है कि आपके साथ कुछ हुआ, कुछ अच्छा हुआ, बुरा हुआ, तो आप किसी को बताएं. शुरू से ही चलता रहा ना कि अपना दर्द शेयर कर रहे हैं या फिर कुछ आप दुख दर्द बता रहे हैं. तो वो एंड पहले भी ऐसे ही होता था. जैसे मैं अपनी मम्मी को देखता हूँ, तो मम्मी मेरी नानी को या फिर अपनी बहनों को हर थर्ड टाइम पे ही फ़ोन पे मतलब वो बात करती हैं और सबसे, और रोज़ तो एक तरह से शेयर कर रही हैं अपनी चीज़ें कि क्या हुआ दिनचर्या का. लेकिन मगर अजनबियों के साथ शेयर करना इज डिफरेंट थिंग ना, कि मदर वुड टेल हर मदर, विच इज़ बेटर. टैक्सी में क्या करते हैं कभी आप? एक फिल्म अगर देखोगे, अगर मैं अपने व्यूअर्स को रिकमेंड करूँगा, नाइट ऑन अर्थ एक फिल्म है जिम जारमुश की, तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग फिल्म है. उसमें क्या करते हैं, रैंडम स्ट्रेंजर मतलब एक टैक्सी कॉन्वर्जेशन पे है, तो टैक्सी ड्राइवर के साथ बातें चलती रहती हैं. 5 स्टोरीज हैं दुनिया के अलग अलग कोनों में, और वहाँ पे वो टैक्सी ड्राइवर के साथ शेयर कर रहा होता है. तो जारमुश ने बड़ा इंटरेस्टिंग बोला था कि इट्स अ बेस्ट एक्सपीरियंस जो शेयरिंग का, एक तरह का थेरेपी है टैक्सी ड्राइवर, क्योंकि आपको पता है कि वो कुछ ही समय के लिए है आपके साथ में, और आप दोनों स्ट्रेंजर, वो ना आपको जानता है जज करने के लिए, ना वो जानता है. आपकी कॉन्वर्जेशन ख़त्म हुई, आप चले गए, दोबारा आपको देखेगा भी नहीं, ना आप उसको देखोगे. इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग. तो स्ट्रेंजर का भी यही है कि उसका कोई स्टेक्स नहीं आपकी लाइफ में स्ट्रेंजर के साथ शेयर करने में, कि वो मेरे को ना तो जज करेगा, उसे ना मेरा पास्ट का पता है ना फ्यूचर का पता है, बट मैंने उसके सामने बात बोल दी, इट्स ओके, इट्स अ गुड, आई मीन इन दैट सेंस इट्स आल्सो कैथार्टिक, मतलब आपने जो भी दर्द दुख था निकाल दिया. और तीसरी चीज़ जो है, इंटरनेट क्या हम लोनली हो गए तो उसको इंटरनेट से जोड़ना, ये मेरे को मतलब एक फिल्म में देख रहा था, बड़ा एक डायलॉग था कि आजकल हमारे पास कुछ तो था अकेलेपन पे, कि शेयर करने के लिए तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन क्या हम अकेले नहीं हो गए? अकेले तो मतलब इंसान एक तरह से लोनली ही है शुरू से ही, वो एक सफरिंग जो है उसका एक है, इंसान का वैसे ही चलना है. इसमें कोई आपको कोई मोटिवेशनल स्पीकर वो कर दे या फिर कोई आके कर दे, एग्जिस्टेंस इज बेसिकली सफरिंग, एक है उसको मान लेना चाहिए, दुख की बात नहीं है, ठीक है, जो है तो उसमें जो है सो है, तो वो लोनलीनेस तो एक पार्ट है उसका. तो अब मैं एक दूसरी चीज़ होती है, लोग कई बोलते हैं यार इतना टॉक्सिक मीडिया है इंटरनेट, और इंटरनेट तो कई लोग इस चीज़ पे प्राउड होते हैं कि यार हम इंटरनेट पे नहीं है, वी आर नॉट ऑन इंटरनेट. मैंने उनके लिए बहुत अच्छे से देखी है, ऐसा नहीं है कि उनको बहुत ज़्यादा खुश है जिंदगी में या फिर उनको कुछ निर्वाण प्राप्त हो रहा है इंटरनेट पे ना रहने से. तो रहना ना रहना इज़ अप टू यू. आप किसी भी फील्ड के अंदर रह रहे हो, किसी भी जगह पर रह रहे हो, अगर आप थोड़े एजिटेटेड हो रहे हो छोटी छोटी चीज़ों पे, उस फील्ड को समझ नहीं पा रहे, या फिर आप रिएक्टिव ज़्यादा हो कहीं पे भी, तो आप अनहैप्पी ही रहोगे. तो इंटरनेट पे भी अगर आप बिहेव नहीं कर रहे, इफ यू आर नॉट बिहेविंग, देन देयर आर पॉसिबल दैट इंटरनेट कैन ब्रिंग यू सफरिंग. तो वो एक एस्पेक्ट है. लेकिन एक ये वाली लोनलीनेस मैं मान सकता हूँ कि जो ये लॉकडाउन से शुरू हुई, तो लॉकडाउन में सब हम लोग अंदर हो गए, बंद हो गए. वो कोई इस तरह से कॉन्वर्जेशन नहीं है, दूर दूर तक कुछ नहीं है. तो वहाँ पे जैसे मेरा पॉडकास्ट शुरू हुआ, तो पॉडकास्ट मेरा काफ़ी चलने लग गया, और लोगों का एक मैसेज आता था, दिस पॉडकास्ट मेड मी लेस लोनली इन माई लाइफ, विच वॉज वेरी इंटरेस्टिंग, बिकॉज इट ऑल्सो मेड मी लेस लोनली एज अ पर्सन हु इज कंडक्टिंग द पॉडकास्ट, बिकॉज आई रियलाइज दैट आई हैव कनेक्शंस विद पीपल, आई कैन कनेक्ट विद पीपल, लोगों से बात कर सकता हूँ, ये सारा कर सकता हूँ. तो इंटरनेट एक तरह से उस लोनलीनेस की हीलिंग में भी काम आता है. बट एक वो जो पॉइंट है कि जैसे इंडिया में ना वो वाला कल्चर थोड़ा सा एक कम हो गया, जैसे बाहर जाने का, लोगों से मिलने का, कहीं पे जाके बैठने का,
मतलब एक कम्युनिटी टाइप का, आप कैफे में बैठे हो तो लोगों से बात कर सकते हो, जैसे आप न्यूयॉर्क जैसे शहर में हो या फिर कहीं फॉरेन में हो, आप रैंडम स्ट्रेंजर से बात कर सकते हो, आप कहीं आपको कुछ चाहिए, अच्छे फुटपाथ बने हुए नीचे निकले और आपने कहीं पे कॉफ़ी पीने बैठ गए या बियर पीने बैठ गए, रैंडम यू कैन टॉक टू पीपल एंड देयर इज सेंस ऑफ सम काइंड ऑफ अ कम्युनिटी। इंडिया में ऐसा नहीं होता, एक तो फुटपाथ ही नहीं है, चलोगे कहाँ पे, आप जाओगे जितनी देर तब पागल हो जाओगे, अंदर जहाँ बैठोगे वहाँ इतना लाउड म्यूजिक और ऐसा कोई कॉन्वर्सेशन इंटरनेट इंटरनेट पे ज़्यादा मैं मानता हूँ, ज़्यादा लोगों से मैं बात कर सकता हूँ इसके थ्रू। बाकी आप डेटिंग वेटिंग वैसे वो कर रहे हो हिंज या इसके थ्रू, देन ऑब्वियसली यू कैन मीट न्यू पीपल। तो अभी इंटरनेट पे लोगों ने स्पीड डेटिंग और ये नो ये वाला मीटअप वो वाला मीटअप वो उनको शुरू करना पड़ा कि कैसे ना कैसे लोगों को आसपास कैसे लाया जाए, बट इंडिया में ये जो मीटिंग का कल्चर इज़ लेसर एज कम्पेयर टू वेस्ट। लोग बोलते हैं वेस्ट के लोग, हाउ इज, सो आई वॉन्ट टू डिग इन टू वॉट यूर सेइंग राइट नाउ, हाउ इज द इंटरनेट changed how Indians love? So obviously there are the obvious examples like Hinge and whatever, Tinder, the literally apps made for dating. But what you're saying is ki hum jo connections banayenge, many of those connections will eventually turn out to be romantic connections. So how does that, like from, is Instagram a dating app nowadays? Koi bhi dating app ho sakta hai. Any app is a dating app. Aapki aap aashiq ho to koi app sare dating app hai. LinkedIn bhi logon ne dating bana diya. नहीं भाई पॉइंट नहीं, मैं डेटिंग उसमें करो तो इंटरनेट पे वो कुछ उस तरह तक सीमित नहीं है। तो आप बहुत पॉपुलर ऐप हैं, इंडिया की जो सबसे बड़ी लव स्टोरी है, मॉडर्न लव स्टोरी जो है वो पबजी से शुरू हुई। सीमा हैदर के लड़के का नाम क्या है? सचिन। तो सचिन और इनकी लव स्टोरी वहाँ से शुरू हुई है, पबजी से। नो हिंज, नो टिंडर, नो बम्बल, पबजी के अंदर एक कमेंट, आपने खाना खाया क्या? दैट्स ऑफ द बिगेस्ट मॉडर्न लव स्टोरी, इंडो पाक लव स्टोरी, जो कि बॉर्डर्स क्रॉस करके आ रहे हैं सोनी महिवाल की तरह। तो वो शुरू हुई। तो इस तरह के बहुत सारे ऐप हैं, तो इंटरनेट सिर्फ इतने ही नहीं, बहुत सारे ऐप हैं। देयर वाज ओमेगल विच वॉज़ अ वेरी पॉपुलर साइट, जो कि अब बंद हो गया, तो वो लोनर्स का कुछ तो था, बहुत बड़ा म्यूजियम एक तरह। क्या रैंडमली यूज्ड टू मैच पीपल? यस, रैंडमली यूज्ड टू मैच पीपल और वीडियो पे बात करते थे। तो ये रैंडम मैचिंग के बहुत सारे और भी डिफरेंट तरह के, तो वो पूरा कनेक्शन बिल्डिंग है, क्योंकि लवलेसनेस बोर्ड, लवलेसनेस, लोनलीनेस, ये सारी चीज़ें एक दूसरे से इतनी कनेक्टेड है। तो हाँ, इंटरनेट पर अगर आप जैसे इंटरनेट की जो शुरुआत ही है उसको समझोगे, फेसबुक जैसे जो कि सबसे पहले शुरू हुआ सोशल मीडिया, तो उसकी तो नींव ही इसी चीज़ पर रखी हुई है कि जो फेसबुक जो इनिशियली था तो वो एक डेटिंग ऐप टाइप के लिए बनाया था, एक वॉयरिज्म के टूल के लिए बनाया था कि आप लड़के लड़कियों को एक तरह से रेट कर रहे हो, हॉट और नॉट उसका नाम था इनिशियली। तो इंटरनेट का जो मेन जो चीज़ जिस पे पूरा बिल्डअप है वो डेटिंग उसका एक तरह से पार्ट है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, लवलेसनेस और लोनलीनेस, तो इसमें कनेक्शन बहुत बहुत ज़्यादा है कि आप एक तरह से लोनलीनेस का आप सॉल्यूशन देख रहे हो कि कोई मुझे मिल जाए जो मेरे ये दुख को ख़त्म कर दे, टाइप की तन्हाई को ख़त्म, तन्हाई को मेरे ख़त्म कर दे। और आपको लगता है आपकी तन्हाई बस इसीलिए कि आपके पास कोई है नहीं, जो कि हमेशा सच नहीं होता कि आप किसी के साथ होके भी और लोनली हो सकते हो, बट दैट्स अ डिफरेंट थिंग। बट वो इंटरनेट इसी चीज़ का प्रॉमिस देता है कि आपका कुछ हो सकता है, यू माइट मीट समवन। तो हाँ, उस हिसाब से डेटिंग का वो है, बहुत बड़ा टूल है। इनिशियली जो था कि जैसे मैं पहले के टाइम पे देखता था अपने गांव स्मॉल टाउन में, तो मिस कॉल कल्चर था, कुछ एक मिस कॉल आता था, मिस कॉल पे फिर बात होती थी, फिर एक बार को मिस कॉल दो तब वो कॉल बैक, कई बार रैंडमली मिस कॉल करते थे, फिर लड़की से उनकी बात होती थी, फिर वो बार बार मिस कॉल आते थे, कई ऐसी लव स्टोरी शुरू हो गई मिस कॉल से, मिस कॉल चलते रहते थे, फिर वो चुप चुप के बातें होती थी, ये सारी चीज़ें होती थी। और स्पेशली इंडिया जैसी सोसाइटी जहाँ पे कनेक्शंस इस तरह के बिल्डअप करना मेल फीमेल के अंदर या फिर इनफैक्ट और कोई जेंडर के अंदर भी बहुत मुश्किल है ऑर्गेनिकली, स्पेशली कास्ट डिवाइड इतना स्ट्रॉन्ग है अगर सोसाइटी के अंदर, कास्ट बेस्ड, रिलीजन बेस्ड, इतने सारे फिल्टर्स हैं, तो डेटिंग ऐप एक तरह से इथोपिया का प्रॉमिस करती हैं, दैट प्रॉमिस दैट यू कैन बी इंटरनेशनल इन दैट सेंस, लाइक इंडिया में रह के यू कैन फील इंटरनेशनल। तो वो आपको प्रॉमिस देती है, आप उससे लोनलीनेस ख़त्म होती है, आपको अच्छा साथी मिलता है, नहीं मिलता है, दैट्स अ डिफरेंट डिबेट ऑल टुगेदर। आई थिंक वन थिंग हैज हैपेंड, एट लीस्ट मे बी इन स्मॉल सर्कल्स dating has become mainstreamized. So I think in my generation and even maybe Gen Z,
आई थिंक एट लीस्ट इन आर सर्कल्स की तुम्हारा गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है इज सीन टू बी कोट अन कोट नॉर्मल. यस राइट. सो बट आई थिंक इन माई पेरेंट जनरेशन इट वॉज अ रेडिकल थिंग. राइट. मेरे फैमिलीज में जो भी लव मैरिजेज हुई हैं बहुत मतलब जद्दोजहद और जंग के साथ हुई है. इट्स वाजंट लाइक अ नॉर्मल थिंग. राइट. सो एंड आई थिंक इवन इन माई पेरेंट जनरेशन मोस्ट मैरिजेज वर अरेंज मैरिज. So one thing has happened. I want to end. Huh, sorry, you were saying something. Even in my generation, like if I look at my college days and all that time, engineering college days when I used to study, that time love was not that common. Like 14th February ko Bajrang Dal protest karega, band hoga. Ek bar I almost got attacked ki ek hum log kahin pe cafe mein baithe the 14th Feb ko to unhone shishe pe mara. पत्थर बहुत सारे मैनेजर के खून आया पूरा. ये कहाँ था? जयपुर में. जयपुर मेन जयपुर का जो भी सेंट्रल एरिया है वहाँ पे मारा उन्होंने पत्थर फेंके. और मैनेजर कहाँ वही मैं कह रहा हूँ खून वून निकल रहा है और हम चुपचाप से उसमें निकल के भाग रहे हैं. तो ये उस टाइम में वो बोल रहा हूँ 2008 और 2009 इमरान हाशमी का जब टाइम था वो लव की बातें कर रहा होता था. तो एक पॉपुलर कल्चर से भी ये चीज़ें चेंज होती हैं. तो मैं हमेशा ये बात बोलता हूँ जिस तरह की मूवीज़ होती हैं वो थोड़ी सी अहेड होनी चाहिए आपकी मोरालिटी से सोसाइटी के ताकि वो कोई ना कोई एस्पिरेशन दे दे आप मूवीज़ के अंदर. हाँ तो मूवीज़ के अंदर मोरालिटी थोड़ी सी ऊपर है कि अच्छा आप प्यार कर रहे हो इश्क कर रहे हो ये सब चल रहा है थोड़ा सा. तो वो चीज़ में फिर सोसाइटी थोड़ा सा स्पेशली आपके मम्मी पापा सब लोग देख रहे हैं सिनेमा में एक लव को नॉर्मलाइज़ किया जा रहा है रोमांस होने को या किसी से होने को. तो वो चीज़ें होनी चाहिए कि मूवीज़ का या फिर पॉप कल्चर थोड़ी की मोरालिटी जो होती है सोसाइटी से उससे थोड़ी सी दो कदम आगे होनी चाहिए. हमारा अभी प्रॉब्लम हो गया कि हमारी मोरालिटी दो कदम नीचे चली गई जो भी पॉपुलर कल्चर है इंटरनेट और उसके अराउंड स्पेशली मैं इनकी बात कर रहा हूँ जो इन्फ्लुएंसर्स और इस तरह की जो पॉडकास्ट आजकल के आ रहे हैं या फिर इन जनरल जो राइट विंग जिस तरह की बातें कर रहा है कि जैसे आपने बताया एंड्रू टेट से इंस्पायर होके वो दो लेवल नीचे लेके जा रही है हमारी सोसाइटी की मोरालिटी को. तो वो एक एक चीज़ है. और इनफैक्ट वो इतनी गंदी गंदी चीज़ें हो रही हैं आजकल. तो अभी मैंने देखा कि ट्विटर से किसी लड़की का डांस वीडियो सॉरी इंस्टाग्राम से डांस वीडियो लेके कॉलेज वॉलेज में कोई लड़की डांस कर रही है तो ट्विटर पे डाल उसको दिया शेम कर रहे उसको शेम कर रहे हैं कि ये कॉलेज को कोठा बना दिया ये बना दिया. और ये यंग लोग हैं जो ये कर रहे हैं जबकि वो तो ये भी है ना कि पॉपुलराइज किया जा रहा है ऐसी चीजों को वो भी एक एक चीज है. एंड दिस इज गोइंग टू बिकम न्यूक्लियर व्हेन AI and deepfakes and all come in. I'm going to end off with the last question, Anurag. This has been a fascinating discussion. We've largely actually concentrated on young people. तो हम लोग थोड़ा ageist हैं. I want to change that a bit, and I also want you to unpack how internet culture is affecting older people, like boomers जो लोग 50 plus हैं. Like I'll give you one example from my life. तो जब lockdown शुरू हुआ, तो and we can even discuss this fascinating thing. We got my nani a tablet for the first time, right? And my nani is quite well connected to the world. She reads a lot of news, she watches a lot of news, she reads a lot of novels in Bengali, but she's very well connected. And unko tablet diya, and unfortunately the first thing this remarkably intelligent woman did is ki wo SSRN ban gayi. She completely wo YouTube mein ghoomte she became this absolute raging SSRN. And she believed, I mean, I can't blame her because, you know, she had no filter, she had no defense. She believed all the conspiracy theories. And there was no check because YouTube just feeds you these, once you take one step and then it just pulls you in, it sucks you in. And she's like 82, so to give you an example. And how is this impacting older people? Like, what is your view? What do you see it in your life as your role as a creator? आई मीन जनरली जो मैंने देखा है कि एक सोशल मीडिया एक हमारा इन जनरल स्पेशली स्मॉल टाउन्स के अंदर जितने भी मैंने लोग देखे अपने आसपास जयपुर में देखे तो वो भी है कि इंटरनेट पे है तो शायद सच है. ये भी हो गया कि गूगल पे देखा था तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है. कांग्रेस का एक प्रवक्ता था एक इंडिया टीवी की डिबेट में था तो उसने बोला था जब एक डिबेट चल रही थी कांग्रेस का था वो कहता है कि नरेंद्र मोदी सर हैज़ बीन डिक्लेयर्ड द मोस्ट स्टूपिड प्राइम मिनिस्टर ऑफ द वर्ल्ड.
तो उस वो बोलता है कि तो उससे पूछा कि भाई इसका क्या सोर्स है, तो कहता है हमने गूगल पे देखा है। तो वो कहते हैं कि अभी गूगल तो अगर बहुत मतलब एक एल्गोरिथम वर्क करते हैं ना कि बहुत सारे कुछ लोग उसको लिख दें तो अगर आप सर्च करोगे तो आ जाए क्वेरा वगैरह के थ्रू और ये सब के थ्रू, तो वो भी मिस इन्फॉर्मेशन का शिकार था कि गूगल कोई चीज़ है या फिर गूगल कोई अथॉरिटी है जिसने बोल दिया तो ये सच हो गया। ऐसा कुछ है नहीं। मैं तुमको एक चीज़ बताऊँ अनुराग, एक सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट ने जस्टिस कार्जू ने ये चीज़ कही है, ही हैज़ यूज्ड सेड एज मेंशनड ऑन google.com and it is a judgment, so just to give you how big this issue is, right? Yeah, haan, sorry, kuch bolta usne yehi bola tha 99% of Indians are idiots. तो हाँ वो तो एक कार्डजू तो एक अलग चीज़ है, बट इन जनरल हाँ मतलब ओल्डर पीपल का आप देख सकते हो इसके थ्रू, कार्डजू के थ्रू भी देख सकते हो कि उनको लगता है कि ये जो मीडियम पे जो भी चीज़ें दिखाई जा रही हैं या फिर जो भी है इंटरनेट के अंदर, तो इंटरनेट कोई अथॉरिटी है जो कि पब्लिश कर रही है, ये नहीं पता कि यूज़र जनरेटेड थिंग है इंटरनेट, कुछ बेसिकली गूगल ऑक्सीजनेटिव प्रेस हाँ तो कुछ प्रेस है और वो बोल रहा है या गूगल बोल रहा है, गूगल कुछ बोल नहीं रहा भाई, गूगल तो जो भी लोग फीड करेंगे या फिर उसी को क्यूरेट करता रहेगा उसके अंदर, तो वो एक प्रॉब्लम है। मेरी मम्मी ने बोला कि बोला अरे तू JNU का दिल्ली वाले में पढ़ा हुआ है, मम्मी को ज़्यादा पता नहीं था, बोला हाँ अरे वो तो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है। इंटरनेशनल मैंने कहा किसने बोला आपको, वो यूट्यूब पर सुधीर चौधरी बोल रहा था। अब वो आई मीन शी वॉज नॉट लाइक 100% कन्विंस्ड और ऐसा, बट उनके माइंड में एक डेटा तो चला गया कि हाँ अरे इंटरनेशनल है, कुछ इंटरनेशनल है, एनीबडी कैन डू दैट। तो वो इंटरनेट की जो एजुकेशन है, बेसिक एजुकेशन कि इंटरनेट में किस तरह से नेविगेट किया जाए या फिर क्या किया जाए, वो थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। ऑल्दो कोई सोचेगा नहीं क्योंकि एक रूलिंग पार्टी को तो इट बेनिफिट्स द होल मिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन बिकॉज दे आर मास्टर ऑफ इट इन टर्म्स ऑफ इन्फॉर्मेशन बॉम्बार्डमेंट। तो अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, किस तरह से मिस इन्फॉर्मेशन को किया जाए, बहुत सारे फैक्ट चेकर्स वगैरह वो हैं बट उनका इम्पैक्ट उस लेवल पर नहीं पहुँचता कि किसी के जो मतलब घर पर कोई नॉर्मल उसको देख रहा है या फिर फैक्ट चेक को चेक करके वो कुछ कर रहा है, वैसा नहीं होता। ऑल्दो ट्विटर ने थोड़ा बहुत किया कि वो ट्वीट के नीचे एक फैक्ट चेक का ऑप्शन डाल देता है, आप कोई गलत ट्वीट होता है तो उसके नीचे फैक्ट चेक का वो आ जाता है, बट वो जो कम्युनिटी है बहुत छोटी कम्युनिटी है, मासिस के अंदर अभी भी मिस इन्फॉर्मेशन को या इंटरनेट पर जो दिखाई दे रहा है उसको बहुत रियल मान रहे हैं और इसकी तरह इसकी कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं नरेटिव बिल्डिंग में या फिर उनके जिस तरह से देखने के नज़रिए में दुनिया को या फिर क्रिटिकली सोचने के अंदर। तो आई थिंक क्रिटिकल थिंकिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, वो हम सोसाइटी में किस तरह से लाएं कि क्रिटिकली हम देखें और फिर जो भी देख रहे हैं उसको मानो ना मानो आपकी मर्जी है, बट एटलीस्ट यू हैव अ क्रिटिकल व्यू पॉइंट ऑफ थिंग्स। वो इन जनरल स्केप्टिकल की वॉट एवर इज देयर आई हैव टू थिंक ऑलवेज वॉट एवर इट इज, वो इन जनरल खत्म हो चुका है, हर विंग में मैंने देखा खत्म हो चुका है, क्रिटिकल थिंकिंग खत्म हमारे उसमें हो चुकी है, तो अब उसको हम दोबारा कैसे लाएं, और तो अगर उस पर हम कोई सोच विचार करें कि उसको दोबारा कैसे लाया जाए, क्रिटिकल थिंकिंग को इम्पोर्टेंस कैसे दी जाए ना कि हमारे कन्फर्मेशन बायसेस को, दैट इज़ द क्वेश्चन। Thank you so much, Anurag. This was a fascinating discussion on internet culture in India. And no better person than Anurag to help unpack it. Go check out Anurag's work in case in the off chance that you haven't, and wait for his book on internet culture. If you liked what you saw, I would urge you to like, share and subscribe to Scroll's YouTube channel. I would also urge you to go to scroll.in/contribute and contribute to keep real journalism alive in India. Thank you.